आपने अनेकों बार ट्रेन में सफ़र किया होगा जो कई बार पहाड़ी और घाटी के बीच से होकर गुजरी होगी, लेकिन क्या आपने कभी ऐसे रेलवे ट्रैक पर यात्रा किया है जो आपको मौत से सामना कराते हुए ज़िंदगी से रूबरू कराए? इस वीडियो में मैं आपको ऐसे ही 5 खतरनाक रेलवे ट्रैक के बारे में बताऊंगा। इसे देखने के बाद मर्जी आपकी है कि आप इन ट्रेनों में सफ़र करना चाहते हैं या इससे बचना चाहते हैं। ट्रेन लॉस न्यू बस, द ट्रेन टू क्लाउड्स। द ट्रेन टू क्लाउड्स के नाम से जाना जाने वाला यह रेलवे ट्रैक 130 मील लंबा है, जो अर्जेंटीना के सबसे खतरनाक और दुर्गम जगहों से होकर गुजरता है। इस रेलवे ट्रैक को बनाने में 27 साल का समय लगा और इन 27 सालों के लंबे निर्माण कार्य के दौरान तकरीबन 400 मजदूरों को अपने जान से हाथ धोना पड़ा। इस रेलवे लाइन का निर्माण करना इतना मुश्किल था कि जब इस रेलवे लाइन को बनाया जा रहा था तो कई बार ज़्यादा ऊंचाई होने के कारण काम कर रहे मजदूरों को चक्कर आ जाता था और 1921 से 1948 के कार्यकाल में सुरक्षा व्यवस्था न होने के कारण मजदूरों की गिरकर मौत हो जाती थी। लेकिन इस ट्रैक की बदकिस्मती यह थी कि 27 साल और 400 लोगों की जान गंवाने के बाद जब यह बनकर पूरा हुआ तब तक रोड और हवाई सफ़र काफ़ी उन्नति कर चुके थे और 1947 से इस रेलवे ट्रैक की अब किसी को ज़रूरत नहीं थी। यह रेलवे ट्रैक वाकई बेहद खतरनाक है। इसकी ऊंचाई ज़्यादा होने और अर्जेंटीना की जलवायु बेहद ठंडी होने के कारण इस रेलवे ट्रैक पर बेहद तेज़ हवाएं चलती हैं, जिनकी वजह से ट्रेन का ट्रैक पर पकड़ बनाए रखना बेहद मुश्किल हो जाता है। नेपियर गिस्बॉन। अगर आपको मैं कहूं कि दुनिया में एक एयरपोर्ट ऐसा भी है जहां पर पूरी की पूरी ट्रेन रोज़ वहां की हवाई पट्टियों पर चलती है, तो क्या आप इस बात पर यकीन करेंगे? न्यूजीलैंड के न्यूपोर को गाइजेबो से जोड़ने वाली रेलवे लाइन को गाइजेबो रेलवे की हवाई पट्टियों को क्रॉस करके गुजरना पड़ता है। हालांकि इस हवाई पट्टी को क्रॉस करने से पहले ट्रेन ड्राइवर को एयर ट्रैफिक कंट्रोल से अनुमति लेनी पड़ती है। ट्रेन के ड्राइवर या फिर एयर ट्रैफिक कंट्रोलर से हुई एक भी गलती एक भारी तबाही का कारण बन सकती है। बर्मा रेलवे, थाईलैंड और द डेथ रेलवे। इस ट्रैक को डेथ रेलवे इसलिए कहा जाता है क्योंकि इस ट्रैक के निर्माण के वक्त लगभग 94,000 वर्कर्स की नदी में गिरने से मौत हो गई थी। यह रेलवे ट्रैक 415 किलोमीटर लंबा है। 415 किलोमीटर का रास्ता किसी डरावने सपने से कम नहीं है। इस रेलवे ट्रैक की चौड़ाई काफ़ी कम है और कई मोड़ों पर तो ऐसा लगता है मानो ट्रेन हवा में चल रही हो। इस रेलवे ट्रैक के बेहद खतरनाक होने के कारण इसको 1947 में बंद कर दिया गया था। माइकलोंग रेलवे ट्रैक। थाईलैंड में स्थित माइकलोंग नाम का मार्केट शायद दुनिया की ऐसी पहली लोकल मार्केट है जिसके बीच से ही रेलवे ट्रैक बनाया गया है। जब रेल आती है तब सभी दुकानों को हटा लिया जाता है और जैसे ही ट्रेन गुजर जाती है फिर से दुकानों को लगा दिया जाता है। यह मार्केट रेल पटरियों के बिल्कुल बगल में लगाई जाती है। यहाँ से ट्रेन का गुजरने का रास्ता इतना संकीर्ण है कि ट्रेन के आते वक्त मार्केट में लगाई गई सेट्स को हटाना पड़ता है। मार्केट दुकानदारों या ट्रेन के ड्राइवर से हुई एक छोटी सी भूल बहुत बड़ी घटना को अंजाम दे सकती है और इस वजह से यह दुनिया का सबसे खतरनाक रेलवे ट्रैक है। चेन्नई टू रामेश्वरम रेलवे ट्रैक। अब तक मैंने आपको विदेशों में बने खतरनाक रेलवे ट्रैक्स के बारे में बताया, लेकिन अब मैं आपको भारत में ही स्थित सबसे खतरनाक रेलवे ट्रैक के बारे में बताऊंगा। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ चेन्नई से रामेश्वरम रूट के ट्रैक की। इस रेलवे ट्रैक को 1994 में बनाया गया था। अगर आप रामेश्वरम जाते हैं तो आपको रास्ते में 1.4 किलोमीटर लंबा ट्रैक मिलता है जो समुद्र तल पे बने पुल के ऊपर से गुजरता है। कई बार पानी का स्तर बढ़ने से पानी ट्रैक के बराबर आ जाता है और ऐसा लगता है कि मानो रेल के पहिए पानी को चीरते हुए आगे बढ़ रहे हों। कुरांडा स्केनिक रेलवे। यह रेल ट्रैक ऑस्ट्रेलिया के बेरोन गॉर्ज नेशनल पार्क से होकर गुजरती है। खास बात यह है कि इस ट्रैक के पास ही एक बड़ा सा वाटरफॉल है। जब ट्रेन इस ट्रैक से होकर गुजरती है तो झरने का पानी ट्रेन के यात्रियों को भिगोने में कोई कसर नहीं छोड़ता। ट्रैक के इस अद्भुत छटा के पीछे लोगों के दिल में डर भी रहता है क्योंकि यहाँ के आसपास का नज़ारा रोमांचक होने के साथ ही खतरनाक भी होता है। नेरिज डेल डियाब्लो। नेरिज डेल डियाब्लो रेलवे दुनिया की सबसे डरावनी सवारियों में से एक है। यह समुद्र तट से करीब 9,000 फीट ऊंचाई पर एंडीज पर्वतमाला का सफ़र कराती है। इसे शैतान की नाक वाली ट्रेन भी कहा जाता है। इस ट्रैक की ऊंचाई इतनी ज़्यादा है कि अगर यहाँ हादसा हुआ तो जान बचा पाना नामुमकिन है। ये थे दुनिया के टॉप 7 मोस्ट डेंजरस रेलवे ट्रैक्स जहां शायद ही कोई यात्रा करना चाहेगा। क्या आप कभी ऐसे खतरनाक रेलवे ट्रैक्स पर यात्रा करना चाहेंगे?
अपने विचार हमें कमेंट करके बताएं। अगर वीडियो में बताई गई जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोज़ देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें।